भोपाल में बदहाल और उखड़ी हुई सड़कों को लेकर कांग्रेस पार्टी ने अनोखा प्रदर्शन किया है। कांग्रेसियों ने गड्ढों में तब्दील हुई सड़कों पर खड़े होकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की और जनता को गीत के माध्यम से सावधान किया। कांग्रेस ने जनता की भावनाओं में ना बहने, किसी लालच में ना आकर सावधान रहने के लिए कहा। साड़ी में बिक जाओगे ऐसी सड़कें पाओगे, 100 का मुर्गा खाओगे ऐसी सड़कें पाओगे, छतरी में बिक जाओगे ऐसी सड़कें पाओगे, एक पौआ लगाओगे ऐसी सड़कें पाओगे। गीत गाकर यह अनोखा प्रदर्शन कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने सड़कों की बिगड़ती हालात पर किया है। राजधानी भोपाल की बदहाल सड़कों और इनमें बने गड्ढों ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। पता ही नहीं चलता कि सड़कों में गड्ढे हैं कि गड्ढे पर सड़क है। इन सड़कों पर हर घंटे दुर्घटनाएं होती हैं, लेकिन इन सड़कों के नाम पर करोड़ों का बजट खर्च करने वाले जनप्रतिनिधियों और सरकारी एजेंसियों के कानों पर जू तक नहीं रेंगती है। भोपाल क्षेत्र की बदहाल सड़कों की तरफ ध्यान आकर्षित करने की और जनता को सजग करने के लिए कांग्रेस नेता मनोज शुक्ला ने अनूठा प्रदर्शन किया है। करौन चौराहा पर दुर्घटनाओं का कारण बन रही बदहाल सड़कों के गड्ढों में खड़े होकर उन्होंने गीत संगीत के साथ गाने गाए। उन्होंने कहा कि दारू मुर्गा साड़ी और 500 रुपए के लालच में अयोग्य और लालची लोगों को वोट देने का नतीजा ऐसी सड़कें हैं जो एक बारिश भी नहीं झेल पाए। उन्होंने गीत के साथ नारे लगाए कि राखी बांध कर इमोशनल हो जाओगे तो ऐसी सड़कें पाओगे। कांग्रेस ने गाने के माध्यम से जनता को बदहाल सड़कों के बारे में सचेत किया। उन्होंने कहा पूरे नरेला विधानसभा क्षेत्र में सड़कें गड्ढों में तब्दील हो गई हैं। हाथ भर भर कर राखियां बंधवा कर महिलाओं की भावनाओं से खिलवाड़ करने वाले विधायक विकास का ढोल पीटते हैं, लेकिन नरेला की हकीकत इस वक्त सबके सामने है। उन्होंने कहा कि विकास के नाम पर दिखावा करने वाले और अपने जेब में नारियल लेकर चलने वाले क्षेत्रीय विधायक इन दिनों गायब हैं और जनता त्रस्त है, त्राही माम कर रही है। संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृतिक ताने बाने तक, चंबल के भीड़ों से नक्सलवादियों के गढ़ तक, झोपड़ी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक, पगडंडियों से सड़कों तक, गांव से शहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राजनीति से कूटनीति तक, दखल न्यूज आपके हक। देख रहे हैं दखल न्यूज़।